हेलो फ्रेंड्स, आज हम जो प्रोडक्ट लेकर आए हैं वो है वेदनाथ कंपनी का कासामृत हर्बल सिरप। इस सिरप का काफ़ी बेस्ट रिज़ल्ट है सूखी खांसी में भी और कफ़ वाली खांसी में भी। और इसकी डोज़ की अगर हम बात करें तो 3-3 चम्मच आपको आधा कप गर्म पानी के साथ लेना है सुबह शाम। और बच्चे भी इस कफ़ सिरप को ले सकते हैं, उनको 2-2 चम्मच लेनी है आधे कप गर्म पानी के साथ। और इसकी एमआरपी की बात की जाए तो 210 रुपये इसकी एमआरपी है। और कंपोनेंट की बात की जाए तो इसमें छोटी कटेरी, अडुलसा, तुलसी और मुलेठी ये इसके मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। थैंक यू।